ये जगह एक छलवा है साहब। रात के 2 बजे मैं अचानक जग गया था। फिर किसी होश खोया हुआ नशेड़ी की तरह मैं अपनी राइडिंग पैंट, जैकेट, बूट्स वगैरह पहनकर अपने सारे बैग्स पैक करके तैयार हो गया था। जब होश आया तो खुद को हाईवे पे राइड करता हुआ पाया। मेरे दिमाग के अंदर इस जगह की एक 4K वीडियो चल रही थी, जैसे कि ये जगह मुझे बुला रही थी। यार क्या बताऊं भाई, एक बड़ा लॉस हो गया। हाय दोस्तों, गुड मॉर्निंग। अभी सुबह के 6:30 बज रहा है और उठ गया था मैंने 6:15 बजे। तो इधर उधर करता करता थोड़ा टाइम हो ही गया है। और आज जो है मैं हूँ यहाँ रानीखेत से पहले एक जगह आता है चौबाथिया में हूँ। कल शाम को पहुँचा था इवनिंग में। रानीखेत जाना था तो रानीखेत गया नहीं, यहीं पे मैं रुक गया था। तो ये जगह बहुत ही खूबसूरत है। जो होटल रूम है वो मैंने आपको दिखाया था कल। होटल रूम भी बहुत बढ़िया है, सारे कंफर्टेबल है वेरी। मैं अभी जिस जगह हूँ ना, यहाँ का व्यू आपको दिखाता हूँ, आपको मज़ा आ जाएगा। दोस्तों हो गया हूँ तैयार। मेरे पीछे आप मेरे बाइक देख सकते हो, तैयार खड़ी है। बिल्कुल सब कुछ मैंने पैक कर दिया है। और अब जो है टाइम हो रहा है 10:30 तकरीबन। एग्जैक्टली पता नहीं है, बस अंदाज़ा बता रहा हूँ। और अब मैं यहाँ से निकल रहा हूँ, जाऊँगा सोमेश्वर। बागेश्वर तो नहीं जाऊँगा, शायद बागेश्वर आज नहीं जाऊँगा। सोमेश्वर जाऊँगा बिनता होता हुआ। वो एक ऑसम रूट है, मैं आपको दिखाऊँगा तो ही आप यकीन करोगे। तो ये बहुत ही बढ़िया राइड होने वाली है, तो वीडियो में बने रहना। तो चलो दोस्तों चलते हैं, वीडियो में बने रहना, मज़े आएंगे, चलते हैं। देखो भाई, अगर आपको राइड पे निकलना है ना तो निकलो। अगर आपने ये सोच रखा है कि आई विल राइड समडे, तो देखो ज़रा संडे, मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे, कहीं पे समडे मिला आपको समडे? तो समडे डजंट एग्जिस्ट। राइड करनी है तो निकल लो। कल किसने देखा है? बुढ़ापे के लिए मत छोड़ो, मुश्किल है। कभी घुटनों में पेन होगा, कभी हाथों में पेन होगा, कभी सर दर्द होगा, कभी कमर में दर्द होगा। तो ये सब कुछ लेके आप कर नहीं पाओगे राइडिंग, ठीक है। मैंने बहुत मुश्किल से मेंटेन किया सब कुछ। जिम सिम जाकर वर्कआउट करता हूँ, मल्टीविटामिन खाता हूँ, बहुत कुछ करता हूँ भाई, ताकि फिट रहूँ और राइड कर सकूँ। क्या ही ब्यूटीफुल नज़ारा है यार। ये पाइन के जंगल देखो, मेरे लेफ्ट हैंड साइड में थोड़ा सा घास है, लेकिन मुझे रोड का भी ध्यान रखना है यार। मैं रॉन्ग साइड में चला क्यों जाता हूँ बार बार। पहाड़ी टर्न में हमेशा अपनी साइड में ही चलानी चाहिए, ये बात याद रखनी बहुत ज़रूरी है। मैंने आपको कुछ दिखाने के लिए यू टर्न लिया है, चलो आपको दिखाता हूँ। ये कच्ची सड़क नीचे जा रही है, लेकिन मुझे पता नहीं है इस रोड से जाना सही रहेगा या नहीं। मैंने यहाँ कुछ भूतिया सा देखा है, चलो आपको दिखाता हूँ। ये रोड ना बड़ा ही भूतिया सा लग रहा है। ये गेट देखो, भूतिया सा गेट है। क्या है जगह भाई। हाँ, अब मिल गया रास्ता। वाह, क्या ही सुंदर नज़ारा है। ये पहाड़ जो है ना, दिल चुराए ले रहा है। थोड़ा सा नॉस्टैल्जिया हो रहा है मुझे। अब लग रहा है कि हाँ, 3 साल पहले वाली जो रोड है, आप थोड़ा सा मुझे पहचान में, मेमोरी में धीरे धीरे ब्लर से लेके क्लियर होने लगा है। फिर हो ये जितना आगे जाऊंगा ना 4K हो जाएगा मेरा मेमोरी। यार क्या विंडिंग रोड था भाई, मज़ा आ गया। शहर में कहाँ मौका मिलता है इस तरह के कॉर्नरिंग करता करता बाइक चलाने का। हम नीचे ही जा रहे हैं, नीचे जा रहे हैं, नीचे जा ही रहे भाई। भारी गाड़ी, बड़ी गाड़ी को ओवरटेक करना मुश्किल हो जाता है नैरो रोड में, इसीलिए रुकूंगा नहीं अभी। बद्रीनाथ कर्णप्रयाग के लिए लेफ़्ट जाना है, कौसानी के लिए राइट। कौसानी तो नहीं जाना है, लेकिन हाँ उसी रोड पे जाना है, सोमेश्वर की तरफ है ना। तो ये है, यस आ गया। कर्णप्रयाग 115 किलोमीटर है यहाँ से। कभी जाऊँगा, लेकिन अभी जो है इस साइड को जाना है मुझे।
यही वो जगह है जहाँ मुझे रुकना नहीं था, जहाँ मुझे हेलमेट नहीं उतारना था। लेकिन जो होना है वो तो होकर रहता है, भला किसने रोक पाया। एक्चुअली जो है यहाँ के रहने वाले दिल्ली चले गए, दिल्ली वाले यहाँ घूमने आ रहे हैं। घूमने आते वही हो रहा है। दिल्ली यहीं का लग रहा है मेरे को। अच्छा, नहीं मैं दिल्ली का ही। नहीं पहाड़ी पुराना बसा होगा। नहीं, मैं एक्चुअली हाँ पहाड़ी तो हूँ, लेकिन यहाँ का नहीं। मैं पहाड़ी हूँ नॉर्थ ईस्ट का। हिमाचल का? हिमाचल का नहीं, मेघालय। हाँ, मेघालय। तो आपके घर ऊपर है? तो दोस्तों ये जो देख रहे हो ना, नहीं ढूंढ रहा हूँ अभी। ये बुजुर्ग आदमी है, यहाँ के रहने वाले हैं। यहाँ गांव है इनका। ऊपर का ना जो यह है माइक है DJI का, इसका मैग्नेट नीचे गिर गया हेलमेट के साथ लगा हुआ। ढूंढ के नहीं मिल रहा, या तो कोई लोहे में चिपक गया होगा। तो यही हो रहा है भाई, क्या करूँ यार। अभी ढूंढता हूँ, इसको ढूंढना तो पड़ेगा ही। मेरे शुक्र मना रहा हूँ कि माइक नीचे गिरा 2 बार यार। इससे पहले भी एक बार गिर चुका है, नीचे बहुत तेज गिरा था। माइक तो चल रहा है, पता नहीं अंदर क्या इंटरनल कुछ अगर हुआ होगा, लॉन्जिविटी जो है कम हो गया होगा। तो अभी जो दूसरा मेरा DJI का माइक है, उसका जो मैग्नेट है उससे चिपकाया हुआ है माइक। ये चीज़ें ना बहुत महंगे होते हैं, हर चीज़ एक चीज़ महंगा है। उसमें से खो जाए तो बड़ा लगता है भाई, पर नज़ारा बढ़िया है यार। बहुत रिस्की है ये ना, ये यहाँ लगा है मैंने, अभी भी ये लगा हुआ है। अभी इसका चुंबक जो है, इसका मैग्नेट ये बड़ा वाला है थोड़ा। DJI माइक और DJI माइक मिनी दोनों ही है मेरे पास। तो अभी DJI माइक का चुंबक लगा हुआ है। हेलमेट उतारते वक्त अक्सर ना याद नहीं रहता कि हाँ वो माइक लगा हुआ है। नज़ारा देखो आप, बस वही एक सेटिस्फैक्टरी चीज़ है कि नज़ारा बढ़िया है यहाँ का। बाइक में ना दोस्तों ये बार बार गजेट्स उतारना लगाना उतारना, ये बहुत बड़ी मसला है। अबे यार स्टैंड भी ऊंचा हो रहा है, देखो क्या नज़ारा है भाई, ज़बरदस्त। भाई साहब ये कौन सी जगह है? बागवाली पोखर। बागवाली। यहाँ से अगर मुझे सोमेश्वर जाना है, किधर से जाऊँ? ऐसे जाना है ना? अच्छा जी, ठीक है, थैंक यू जी। यूं ही चलते चलते मेरे लेफ्ट साइड में एक सुंदर सी कच्ची सड़क गांव के अंदर जाती दिखाई दी। मैंने भी हैंडल बाय मोड़ दिया। शहर की गलियां तो बहुत घूम ली मैंने, क्यों ना आज पहाड़ी गांव की सड़क ही घूम लिया जाए। ठीक है, थैंक यू। तो ये ना इस फिंगर में लग गया था। ये एक पत्ता है भाई, बहुत आप पहाड़ में आओ ना बड़ा होशियारी से रहना। ये जो पत्ता है ना, ये पत्ता जहाँ भी लगता है बड़ा झंझनाहट हो जाता है। तो मुझे लग गया था, दौड़ के आया था मैं, मुझे लग गया था और बहुत झंझनाहट होने लगा था। तो इनसे पूछा मैंने, ये लोकल लोग हैं, तो इन्होंने बताया कि भाई ये अपने आप ठीक हो जाता है झंझनाहट। तो ऐसा ही है। क्या ही जगह है यार, ये जगह ऐसा इतना सुंदर, खेत है, धान है, गांव है, रंग बिरंगी घर है। यहाँ से भी मुझे निकलना है लेफ़्ट को, ये गली। ये चढ़ाई बहुत ख़तरनाक चढ़ाई है। उतर तो आया मैंने मज़े से, अभी चढ़ना होगा। चलो 1 नंबर में चढ़ जाएगी शायद। चलो जी, गाड़ी भी धो रहे लोग। हाँ आराम से चढ़ जाएगी, कोई दिक्कत नहीं।
ओहो, अरे 2 नंबर में चढ़ रही है, 3 नंबर में भी चढ़ जाएगी। बस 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 बस, बढ़ गया फाइनली बैक टू द ट्रैक। तो मैंने यहाँ बहुत लेट कर दिया, बट शूट तो करना ही था ना। ऐसा तो नहीं है ना मेन रोड से चला जाऊँ, एक्सप्लोर करना ज़रूरी है भाई। चलो जी, हो गया है। अब सीधा जाऊंगा सोमेश्वर। ये सोमेश्वर रेंज कहा जाता है इसको। ये देखो सोलर लगा हुआ है, सब में बड़े बड़े सोलर पैनल लगे हुए हैं। सोमेश्वर विधानसभा, तो सोमेश्वर पहुंच गए। नज़ारा, क्या ही नज़ारा है यहाँ। ड्रोन उड़ाना चाहिए था, लेकिन ड्रोन मैंने ऑलरेडी बहुत उड़ा दिया। बैटरी के बिल्कुल स्टॉक मेरा ख़त्म हो चुका है। वाओ मैन, लहरा रहा है हवा में। देखो खेत के ये जो धान है, मैं यहीं के लिए, यहाँ आने के लिए मैं कह रहा था कि यहाँ आना है। दोनों साइड में यार क्या नज़ारा बना हुआ है भाई। और ये देखो छोटा सा एक जगह है, इसको सोमेश्वर रेंज कहते हैं। वाह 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 भाई वाह। दोस्तों ये जो है ना एक नया रूट है। ये रोड जो है नई बनी है सोमेश्वर से डायरेक्ट बागेश्वर। एक रोड है जो कौसानी होता हुआ बागेश्वर जाती है, बीच में कौसानी आता है तो वो लंबा पड़ जाता है। ये रोड नई बनी है, यहाँ से सोमेश्वर से आप बागेश्वर सीधा जा सकते हो। वाह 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 वाह, थोड़ा सा अलग है यहाँ की। देखो ऊपर कितने घर है, रंग बिरंगी घर, रंग बिरंगी जगह में आ गए। चाय पीनी है, चाय का एक रेस्टोरेंट ढूंढ के निकलना पड़ेगा, लोकल छोटा सा एक रेस्टोरेंट, क्यूट सा, ऐसा ही कुछ। हाँ ही जगह मैंने गूगल मैप में देखा था, पिक्चर में ऐसा ही ये पहाड़। ओके, अरे हाँ इसी गेट को मैंने देखा था। यस, ये अगर ऑफ रोड, आई थिंक पहले ये रोड बनने से पहले ना यहाँ ऑफ रोड हुआ करता था, होगा टूटा फूटा रोड था ज़रूर। अब इन्हीं को इसी रोड को बना दिया होगा बढ़िया करके, ताकि आसान हो जाए। एक रेस्टोरेंट मिल गया, ढाबा टाइप, चाय पी लेता हूँ। तो बहुत बढ़िया जगह है, सुंदर सा एकदम। यहाँ ऑलरेडी ये भाई लोग चाय पी रहे हैं तो यहाँ है, ऐसा जगह में बैठ के चाय पीने का मौका मिलता ही कहाँ है ना, तो चाय पी लेता हूँ। ये जो रोड दिख रहा है ना नीचे, इसी रोड से जाना है, ठीक है। ये है रोड। भाई यहाँ के नज़ारे बहुत बढ़िया है, लेकिन मैं सोच रहा हूँ अब बागेश्वर ना जाऊँ। बागेश्वर बिना गए सोच रहा हूँ उल्टा चलूँ, जाके सोमेश्वर में एक होम स्टे है वहीं पे रुक जाऊँ आज।
अगर वहाँ मिल जाए तो फिर क्या होगा, कल मैं सुबह सुबह निकल दूँगा, नैनीताल होता हुआ जाऊँगा, क्योंकि कैंची धाम तो रास्ते में आना ही है। ये देखो बच्चे क्रिकेट खेल रहे हैं यहाँ, बढ़िया। इतने सा तो जगह है भाई, फिर भी खेल रहे हैं। फील्डिंग देखो नीचे, 2 स्टेप नीचे, 3 स्टेप नीचे फील्डिंग चल रहा है। चलो बढ़िया। यहाँ एक होम स्टे नहीं मिल सकता क्या कहीं पे? आगे पता करता हूँ ज़रा, अगर मिल जाए इधर होम स्टे तो यहीं रख जाऊँगा कहीं पे। वाह क्या जगह है भाई, ऑसम, क्या जगह है भाई साहब। यहाँ कोई होम स्टे वगैरह है क्या? यहाँ तो नहीं होगा, डीजल मिल सकता है आपको। सोमेश्वर में? अच्छा, यहाँ आसपास कहीं नहीं है। यहाँ आसपास चलो जी ठीक है। देखो यार क्या दिखाऊं, देख रहे हो ये जगह ब्यूटीफुल है कि नहीं? एकदम हरियाली के अंदर एक नज़ारा बेहदा। कौन सा चिड़िया था भाई? यार कौन सा चिड़िया था ये? आजा यार, कुछ नहीं करूँगा मैं। ये देखो क्या सुंदर लग रहा है यार ये जगह। वाह मैन, दिस इज इट। यहाँ एक मिल जाता होम स्टे भाई, मज़ा ही आ जाता लाइफ का। क्या नज़ारा हो रहा है। चौड़ा चौड़ा आ गया, चौड़ा होकर चौड़ा पहुँच गया। ऊपर नीचे बादल ही बादल फैला हुआ होता है, और एक होम स्टे यहाँ मिल जाता भाई। ये देखो जो मैं कह रहा था ना, कैसा नज़ारा है ये। खेत है, पहाड़ है, नदी है, सब कुछ है यहाँ। यार ढूंढ कर निकल जाते हैं। यहाँ का लाइफ बस खेती, शॉप, छोटा मोटा गवर्नमेंट जॉब होगा। क्या यही प्यार है? हाँ यही प्यार है। ये देखो, इसे कहते हैं व्यू। क्या व्यू है यार, क्या जगह है। ड्रोन उड़ाने में मज़ा आता। सो दोस्तों दैट्स इट। एक्चुअली मैं ना यहाँ सोमेश्वर में एक होम स्टे कर लिया था, बिल्कुल मेन रोड में पड़ता है। तो ये मुझे शाम को ही मिल गया था और मैंने यहाँ आ गया था, मैंने यहाँ रुक गया क्योंकि अब घूमने का और दिल नहीं कर रहा था। तो आज यहाँ रहूँगा और कल बिल्कुल
निकलूँगा सुबह सुबह अर्ली मॉर्निंग में, ताकि कैंची धाम जो है वहाँ का जो ट्रैफिक है उसको अवॉइड कर सकूँ। वहाँ बहुत ख़तरनाक वाली भीड़ होती है। तो ये है प्लान। हाँ, ये होम स्टे जो है ना मुझे बहुत ही सस्ता पड़ा है, और ये जो है ठीक है, एक रात ही स्टे करना है, मेन रोड के ऊपर है। तो आपको ज़रा दिखा देता हूँ, ये इस तरह का है कुछ, ये आप देख सकते हो, इस तरह का है। यहाँ मेरा सामान मैंने नीचे रख दिया सारा, सुबह सुबह उठ के सब पैक करना पड़ेगा। ये है प्लान। और टॉयलेट साफ़ सुथरा है, क्या देखो, छोटा सा टॉयलेट है, गीज़र शीज़र है नहीं। गीज़र की सुबह तो होगी ज़रूरत, फिर भी चलो चला लूँगा। आज का जो दिन था दोस्तों, आज का दिन बहुत सुंदर था। बहुत ही सुंदर नज़ारे, बहुत ही सुंदर है ये जगह। और आज का राइड बहुत एंजॉय किया मैंने, बहुत ही बढ़िया राइड किया मैंने आज। और कोई ऐसा एडवेंचर या ऑफ रोडिंग था नहीं ऐसा, मैंने गांव में घुस के एक्सप्लोर किया। सबसे अच्छी बात तो ये लगा मुझे। उसके अलावा जो रोड है, जो नई रोड बनी है, जो ये क्या कहते हैं इसको, बागेश्वर की तरफ, ये बहुत सही थी ये रोड। इसमें भी काफ़ी अच्छे अच्छे व्यूज़ मुझे मिले। तो यही है दोस्तों। तो अब खाना शाना मैंने, एक्चुअली यहाँ खाना मिलता नहीं है इस होम स्टे में, खाना मैंने बाहर से ले आया। रोटी लाया, मिक्स वेज और एक ऑमलेट। तो ये खाऊंगा अभी नहीं, 10-10 बजे खाऊंगा, उसके बाद थोड़ी देर बैठ के सो जाऊंगा। तो यही है दोस्तों आज के लिए। मिलते हैं कल, मिलते हैं फिर रोड पे, सुबह उठ जाऊंगा। तब तक के लिए बाय बाय, सी यू टुमारो।